सैल्मन जैसी मछलियां प्रजनन के उद्देश्य से अपने मूल स्थान, जहां से वे पलायन कर गई थीं, तक पहुंचने के लिए धारा के विरुद्ध तैरने की कोशिश करती हैं। 2. और कई अन्य मछलियां भोजन जैसे कीड़े, फाइटोप्लैंक्टन या कोई अन्य सूक्ष्म जीव जो प्रवाह के साथ आ रहे हैं, को पकड़ने के लिए धारा